Hello dear students, I extend a very warm welcome to all of you in my English video class. I'm sure children you all are doing good. You all are happy, healthy and safe in your homes. Do take very good care of yourselves children. Stay happy, stay healthy and stay safe. Listen to your parents, listen to your elders, follow all the safety precautions and keep yourself protected. Okay? We have started with poem number 1, which is the alphabet song. Okay? In this poem, you can say that the alphabets or the letters of English alphabet are talking among themselves. English alphabet mein jitne 26 letters hai, wo aapas mein baatcheet kar rahe hain. And they say that the school is the best place for me. Me matlab for all of us. Okay? Me is rhyming with E, A, B, C, D, E. The school is the best place for me. You can say the alphabets or you can say a little child also. A little child, a little boy or maybe a little girl, ek chota bacha. Wo bata raha hai, the child is saying ki, why should we go to school? School हमें क्यों जाना चाहिए? So the child says कि school is the best place for me. हमारे लिए school सबसे अच्छी जगह है. मेरे लिए school सबसे अच्छी जगह है. What do we do at school? School में हम क्या करते हैं? We learn and play all day. School में हम सारा दिन पढ़ाई करते हैं. अच्छी-अच्छी बातें सीखते हैं. We learn so many things and we play. Reading, writing, here we go. मतलब हम पढ़ते हैं, लिखते हैं और we make new friends. We learn so many things, so many good things in school. We learn to read, we learn to write. We make so many new friends. Okay? So, the child says ki learning is fun. Let us go ahead. मतलब पढ़ने में नई-नई चीजें सीखने में बहुत मजा आता है. So, we should go to school. School चलते हैं. Let us go ahead. Ahead मतलब आगे. School चलते हैं. Okay? Then I told you the wow words. इस lesson के मैंने आपको wow words बताए थे. Wow words you have to write in your English notebook. Okay, I am again going to write the wow words. This is your notebook work. Okay, the book exercises we do in the book itself and the written part. If wow words are there, word meanings are there, question answers are there, frame the sentences are there, short compositions are there, that we do in the notebook. So wow words you have to write in your English notebook. Okay, so I am going to write them again today. Day before yesterday I did comprehension exercises. That means we did matching. Kuch capital letters ko humne small letters se match kiya. That is the exercise on page number 2 in your English book. Page number 2 pe jo exercises hai, that you have to do in your English book only. Wo book mein hi karni hai. Then in the previous class, yesterday's class, we did grammar exercises. A and an. That also you have to do in book only. Isme aapko, you have to match the words. Jinke aage hum A use karte hai, to un words ko A ke saath match karna hai with a green line. And jin words ke aage hum and use करते हैं उन words को and के साथ match करना है with a blue line. Okay? Board पे इसको मैंने थोड़े different तरीके से किया है because I do not have green and blue marker. Okay? So this exercise you have to do in book only. Book की exercises आप book में ही करोगे. इसको book से देके copy में नहीं करना है. ठीक है? अभी like I am going to write the wow words. That you have to do in notebook. Wow words आपको notebook में लिखने हैं. Wow words का मतलब है कि the words which may be new to you, which may not be so familiar to you. Okay? So they are known as wow words. Fine? ये मैं पहले भी करा चुकी हूँ. Wow words मैंने पहले भी करा है जिस दिन मैंने ये poem start किया था. We have done wow words before also. Today again I will write. आज भी मैं फिर से करवा रही हूँ. ठीक है? Wow words we did
19th, आप 19th का वीडियो देखोगे, 19th ऑफ अप्रैल का, तो उसमें आपको वाओ वर्ड्स मिल जाएंगे, ठीक है। इन केस यू आर नॉट एबल टू सी, आज मैं फिर से बोर्ड पे वाओ वर्ड्स लिख रही हूँ, क्लियर। सो व्हेन यू राइट वाओ वर्ड्स, फर्स्ट यू विल राइट क्लास वर्क, पोएम वन, नेम ऑफ द पोएम, डेट, ये इंग्लिश क्लास वन, दिस यू नीड नॉट राइट, ओके। वाओ, डब्ल्यू ओ आर डी एस, वाओ वर्ड्स, वेरी फ्यू वर्ड्स आर देयर। फर्स्ट वर्ड इज बी ई एस टी, बेस्ट, बी ई एस टी, बेस्ट, बेस्ट मीन्स सबसे अच्छा, सबसे अच्छा। बेस्ट प्लेस मतलब सबसे अच्छी प्लेस, सबसे अच्छी जगह। P L A C E, place. Then L E A R N, learn. Learn मतलब सीखना। R E A D I N G, reading. W R I T I N G, writing. Children, when we write vowel words, we always स्टार्ट देम विथ स्मॉल लेटर ओनली, ठीक है। वाओ वर्ड्स को हम कैपिटल लेटर से नहीं स्टार्ट करते हैं, वी स्टार्ट वाओ वर्ड्स विथ स्मॉल लेटर ओनली, ठीक है। स्मॉल कैपिटल लेटर्स में हम कब लिखते हैं, इफ इट इज अ प्रॉपर नाउन। अभी जब नेमिंग वर्ड्स पढ़ेंगे देन आई विल एक्सप्लेन टू यू व्हाट आर प्रॉपर नाउन्स। व्हेन इट इज नेम ऑफ एनी पर्सन, एनी प्लेस, जो प्रॉपर नाउन है किसी चीज का नाम, किसी पर्सन का नाम है, किसी सिटी का नाम है, किसी कंट्री का नाम है, इफ इट इज अ प्रॉपर नाउन देन ओनली वी स्टार्ट इट विथ अ कैपिटल लेटर, अदरवाइज वी ऑलवेज राइट कैपिटल लेटर्स इन स्मॉल, ठीक है। स्मॉल लेटर्स में ही हम लिखते हैं। रीडिंग, राइटिंग, देन सिक्स वर्ड इज फ्रेंड्स, एफ आर आई ई एन डी एस, फ्रेंड्स। चिल्ड्रन, इफ यू हैव डिफिकल्टी, वैसे तो आई ट्राई टू राइट वेरी नीटली, बहुत नीटली लिखती हूँ, बट सिंस अभी मेरी राइटिंग आप लोग के लिए न्यू है, यू हैव नॉट सीन माई हैंड राइटिंग, एज द क्लासेस गो ऑन यू विल गेट यूज टू इट। अभी मेरी हैंड राइटिंग आपके लिए न्यू है, सो इन केस यू हैव एनी डाउट यू कैन ऑलवेज सी फ्रॉम द बुक, बिकॉज ऑल दीज वर्ड्स आर फ्रॉम द बुक ओनली। मैं बाहर से अपनी मर्जी से कोई वर्ड नहीं दे रही हूँ, तो अगर आपको कोई भी वर्ड समझ में नहीं आता कि मैंने क्या लिखा है, तो यू कैन सी फ्रॉम द बुक, बुक से देख करके उसकी स्पेलिंग चेक कर लेना, बट प्लीज डू नॉट राइट रॉन्ग स्पेलिंग। ये नहीं कि जो समझ में आया गलत सलत कुछ भी लिख दिया, नो, वट एवर आई राइट ऑन द बोर्ड, जो भी मैं क्वेश्चन आंसर लिखूंगी या जो भी वाओ वर्ड्स लिखूंगी, वर्ड मीनिंग्स लिखूंगी, एवरीथिंग इज फ्रॉम द बुक, ओके। सो धीरे धीरे आई एम श्योर यू विल गेट यूज टू ऑफ माई राइटिंग। अभी आप मेरी कर्सिव में भी ज्वाइन करके भी इतना पढ़ने की हैबिट नहीं है, और अभी यू आर नॉट फेमिलियर विथ माई हैंड राइटिंग, ओके। सो इन केस ऑफ एनी डाउट प्लीज कंसल्ट द बुक कि विच वर्ड इज दिस, ठीक है। फ्रेंड्स, देन फन, फन मतलब मजा, एंड एट वर्ड इज अहेड, ए एच ई ए डी, ओके। This you have to write in your English notebook. Notebook मतलब copy, ठीक है। वाओ वर्ड्स आपको अपनी इंग्लिश की नोटबुक में लिखने हैं, क्लियर। सी द वीडियो एंड राइट द वाओ वर्ड्स इन योर नोटबुक, फाइन, ठीक है। Write it, write the words. So I hope children, you have written these words. अगर आप नहीं पसंद में लिख पाते हो तो आप वीडियो को वहां पे पॉज करके आप वर्क अपना कर सकते हो, ओके, ठीक है। Now after this, जो whatever exercises I have done, you have to do those exercises.
एक्सरसाइजेस इन बुक ओनली एंड टुडे ऑल्सो. अभी इसके बाद जो मैं एक्सरसाइज करने जा रही हूँ वर्ड बिल्डिंग, वो भी हमें बुक में ही करनी है. ओके, जो अभी मैं वर्ड बिल्डिंग एक्सरसाइज आज हम करेंगे दैट ऑल्सो वी हैव टू डू इन बुक ओनली. नाउ चिल्ड्रन, व्हाई डू वी, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस एक्सरसाइज वर्ड बिल्डिंग. वर्ड बिल्डिंग एक्सरसाइज का क्या मतलब है? ठीक है, वर्ड बिल्डिंग इज टू इम्प्रूव योर वोकैबुलरी. ठीक है, वोकैबुलरी बोलते हैं जो हमें वर्ड्स की जो नॉलेज होती है. ठीक है, हमें कितने सारे वर्ड्स आते हैं दैट इज नोन एज वोकैबुलरी. वर्ड बिल्डिंग, बिल्डिंग का मतलब होता है किसी चीज को बनाना. बिल्ड मीन्स टू मेक, किसी चीज को बनाना. तो आप जितने वर्ड्स बनाएंगे, जितने हम न्यू वर्ड्स बनाएंगे तो वी विल थिंक ऑफ न्यू वर्ड्स. अभी हमें वर्ड बनाना है तो वी विल थिंक ऑफ न्यू वर्ड्स, नए नए वर्ड्स हम सोचेंगे. आप अपने आप सोचोगे, आप किसी की हेल्प लोगे, यू मे आस्क योर एल्डर ब्रदर और सिस्टर, यू मे आस्क योर पेरेंट्स, तो आप जिसको भी पूछोगे यू विल कम टू नो अबाउट लॉट ऑफ न्यू वर्ड्स. आपको नए नए वर्ड्स मिलेंगे, नए नए वर्ड्स सीखोगे. तो वर्ड बिल्डिंग एक्सरसाइज का मेन एम है, द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ वर्ड बिल्डिंग एक्सरसाइज इज टू इम्प्रूव योर वोकैबुलरी. ठीक है, जो हमारी वोकैबुलरी है, जो शब्द कोश हिंदी में बोलते हैं, वर्ड्स की नॉलेज, नॉलेज ऑफ वर्ड्स, टू इम्प्रूव दैट नॉलेज, दैट इज द पर्पस ऑफ वर्ड बिल्डिंग. ओके, सो इन दिस एक्सरसाइज वॉट वी हैव टू डू इज गिवन बिलो आर सम वर्ड्स फ्रॉम द पोएम अल्फाबेट सॉन्ग, फिल इन द वोवेल्स टू कंप्लीट द वर्ड्स. ओके, नाउ वी नो there are five vowels a e i o u, so you have to fill in the vowels only. These words are from the poem only, the poem which we have done, the alphabet song. ye sare jo words hai wo us poem mein se liye gaye hain, and in poem in sare words mein jo blank space hai wahan pe aapko kya fill karna hai, only the vowels. blank space pe sirf vowels ko fill up karke words banane hain. ओके, सो नाउ लेट अस डू इट. वर्ड बिल्डिंग, डब्ल्यू ओ आर डी, वर्ड बिल्डिंग. नाउ गिवन below are some words from the given below are some words from the poem alphabet. You have to complete the words only by filling in the vowels. Okay? अभी poem हमने पढ़ा, all the words are from the poem only. A B C D E. The school is the best place for me. यहाँ पे क्या होगा? School is the best. B E S T. So what do we write here?
The school is the best place for me. E F G H A B C D E. The school is the best place for me. F G H I J. We will learn and play all day. We will learn and play all day. यहाँ पे क्या होगा? We will learn and play. P L A Y. Play all day. We will learn and play all day. Play and play. These are running words. Play all day क्या है? Running words हैं. We will learn and play all day. Then K L M N O. Reading, writing. Here we go. इस लाइन में सभी कोई वर्ड नहीं है. Then P Q R S T. Let us be friends, you and me. P Q R S T. Let us be friends, you and me. Friends. So F R I E. P Q R S T. Let us be friends, you and me. Then U V W X Y Z. Learning is fun. Let us go ahead. S-C-H-O-O-L school. Learning is fun. Let us go ahead. Okay? So, this you have to do in book only. This is book exercise. Book mein hi karna hai. Complete in book. ठीक है, जो बुक के एक्सरसाइज है दैट यू हैव टू डू इन बुक इटसेल्फ. मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, जो मैं एक्सरसाइज करने के बाद लिख भी दूंगी एंड वर्बली ऑल्सो आई एम टेलिंग यू द बुक एक्सरसाइजेस आर टू बी डन इन द बुक ओनली. वो हमें इधर उधर नहीं करनी है, वो हमें कॉपी माइमिंग नहीं करनी है. ओनली द रिटन वर्क दैट इज रॉ वर्ड्स वर्ड मीनिंग क्वेश्चन आंसर्स वी विल डू इन नोटबुक. तो जो नोटबुक में वर्क करना था रॉ वर्ड्स आई हैव रिटन, ये बुक में वर्क करना है दैट ऑल्सो आई हैव रिटन. ओके, नाउ नेक्स्ट इज लेट अस कंप्लीट फिल इन द वोवेल्स टू मेक मोर न्यू वर्ड्स. ठीक है, अभी तो ये सारे वर्ड्स बुक स्टॉप पॉइंट के हैं. बेस्ट, प्ले, डे, स्कूल, फन, फ्रेंड्स, ऑल दीज वर्ड्स आर फ्रॉम द पोएम ओनली. नाउ लेट अस मेक सम मोर न्यू वर्ड्स बाय फिलिंग इन द वोवेल्स. सो दिस इज To check your knowledge of vowels and consonants, अगर आपको मालूम है कि A, E, I, O, U, these are the five vowels, then only you can fill in the vowels correctly. अगर नहीं पता होगा तो करेक्ट नहीं भर पाओगे. So एक तो हुआ कि this is to check the knowledge of your vowels, कि आपको vowels and consonants का concept मालूम है कि नहीं, firstly, and secondly, when you fill in the vowel, you will get a word, तो आपको और नए words आएंगे. So here you have to fill in the vowels only to make more new vowels. Okay? Can you see? Yes, you can see. Okay, two more words are there. If I write them here,
ओके नाउ लेट अस कंप्लीट द वर्ड्स. तो वी नो दैट देयर आर फाइव वॉवल्स ए ई आई ओ यू. तो सारे वर्ड्स में इन फाइव वॉवल्स में से कोई हम वॉवल को फिर फिलअप करेंगे. नाउ लेट अस सी द फर्स्ट वन. वी विल प्लेस ऑल द वॉवल्स एंड सी कौन सा वर्ड बनता है. फर्स्ट इज ए बी ए डबल एल बॉल. बॉल इज अ वर्ड सो वी कैन राइट ए. नाउ इट इज नॉट नेसेसरी दैट यू हैव टू राइट ए ओनली. ठीक है अभी आप यहां पे ए हमने फिलअप किया बी ए डबल एल बॉल बन गया. इफ इन प्लेस ऑफ ए इफ यू राइट ई अगर आप यहां पे ई प्लेस करोगे तो क्या वर्ड बनेगा बी ई डबल एल बेल. बेल माने घंटा दैट इज ऑल्सो अ वर्ड ए ई आई बी आई डबल एल बिल. बिल इज ऑल्सो अ वर्ड जो आप कुछ मार्केट जाते हो शॉपिंग करते हो सामान खरीदते हो तो उसकी रिसीट मिलती है बिल मिलता है बी आई डबल एल. ठीक है ना ए ई आई ए हमने ऑलरेडी यहां फिल अप कर दिया ई आई ओ बी ओ डबल एल बॉल. ना बी ओ डबल एल कोई वर्ड नहीं है सो वी कैन नॉट यूज ओ. ठीक है ए ई आई ओ यू बी यू डबल एल बुल इज ऑल्सो अ वर्ड. बुल जो काउ बुल द मैस्कुलिन जेंडर ऑफ काउ इज बुल. काउ का जो मैस्कुलिन जेंडर है वो क्या है बुल है. तो सी चिल्ड्रन इट इज नॉट नेसेसरी दैट यू हैव टू फिल इन ओनली ए हियर. यहाँ पे सिर्फ ए भरना है ऐसा नहीं है. ए ई आई ओ यू आउट ऑफ दीज फाइव वॉवल्स यू कैन फिल अप एनी वॉवल विच मेक्स द वर्ड करेक्ट. ऐसा नहीं कि कोई भी वर्ड दिए कुछ भी वर्ड गलत सलत बन जाए. लाइक हियर यू कैन राइट ए बी ए डबल एल बॉल. यू कैन राइट ई बी ई डबल एल बेल. बेल बी आई डबल एल बेल. ओके बट यू कैन नॉट यूज ओ बिकॉज बी ओ एल एल बॉल दैट इज नॉट एनी वर्ड. बॉल बोलते हैं बट वहां पे हम ए लिखते हैं. ओके सो वी कैन नॉट फिल एन ओ हियर. यहाँ पे हम ओ नहीं फिल कर सकते. यू वी कैन राइट यू ऑल्सो बिकॉज बी यू डबल एल बुल मतलब बुल इज द मेल मैस्कुलिन जेंडर ऑफ काउ. ठीक है इसको बैल बोलते हैं. ओके नाउ लेट अस सी द नेक्स्ट वन जे एम पी. नाउ लेट अस स्टार्ट फ्रॉम ए. जे ए एम पी कोई वर्ड नहीं है ए नहीं होगा. ई जे ई एम पी अगेन जे ई एम पी इज नो वर्ड ई भी नहीं लिख सकते. आई जे आई एम पी ये भी कोई वर्ड नहीं है. देन ओ जे ओ एम पी ये भी कोई वर्ड नहीं है. देन यू जे यू एम पी जम्प. जम्प इज अ वर्ड. जम्प का मतलब क्या है कूदना. सो हियर वी कैन राइट ओनली यू जे यू एम पी. ओके यहां पे हम सिर्फ यू लिख सकते हैं. देन बी बी वाई लेट अस स्टार्ट फ्रॉम ए. ए बी ए बी वाई कनेक्ट हो गया. ठीक है ना बी ई बी वाई भी नहीं हो सकता. बी आई बी वाई भी नहीं है. बी ओ बी वाई भी नहीं है. बी यू बी वाई भी नहीं है. ओके देर आर सम वर्ड्स वेर यू कैन फिल इन ई आई ए कोई भी भर सकते हो. जैसे लाइक टी एंड एन. इफ इट इज टी एंड एन इसके बीच में आप टी सो दिस इज टी एंड एन. सो हियर यू कैन फिल अप टी ए एन टैन लिख सकते हो. यू कैन राइट टी ई एन टेन. ठीक है ना यू कैन राइट टी आई एन टेन. यू कैन राइट टी ओ एन टन. टी यू एन कुछ नहीं होता. ठीक है सो देर आर सम वर्ड्स वेयर वी कैन फिल इन मोर देन वन वॉवल. जरूरी नहीं है कि वहां पे कोई एक पर्टिकुलर वॉवल दिया है. ठीक है नाउ द नेक्स्ट वन इज सी. सी ए टी वाई कोई वर्ड नहीं है. सी ई टी वाई भी कोई वर्ड नहीं है. सी आई सी आई टी वाई सिटी. ठीक है कोई भी वॉवल जो भी फर्स्ट वॉवल आपके दिमाग में आता है या जो भी फर्स्ट वॉवल आप इसमें इफ यू नो द वर्ड इफ यू नो दिस वर्ड सिटी तो इमीडिएटली यू विल फिल अप आई. ठीक है तो अगर कोई वॉवल जो भी माइंड में आता है जहां पे वेयर वी कैन फिल इन मोर देन वन वॉवल वहां पे भी अगर एक वॉवल जो भी दिमाग में आया आपने लिख दिया एंड द वर्ड इज करेक्ट. ठीक है देन यू नीड नॉट थिंक अबाउट अदर वॉवल्स. दिस इज फॉर योर नॉलेज. कुछ
बहुत सारे वर्ड्स ऐसे भी होते हैं वेयर वी कैन फिल इन मोर देन वन वोवल, विच कैन बी कम्प्लीटेड विद द हेल्प ऑफ मोर देन वन वोवल। ओके, एक वोवल से ज्यादा भी हम उसमें फिलअप कर सकते हैं। देन नेक्स्ट इज डब्ल्यू टी। नाउ लेट अस स्टार्ट फ्रॉम ए। डब्ल्यू ए टी कोई वर्ड नहीं है। डब्ल्यू ई टी वेट, ई यहाँ पे हम फिलअप कर सकते हैं बिकॉज डब्ल्यू ई टी वेट, वेट मतलब गीला। डब्ल्यू ई टी वेट, वेट मीन्स गीला। देन बी डी वाई, और लेट अस सी यहाँ पे कौन सा वोवल आएगा। ए बी ए डी वाई कोई वर्ड नहीं है। ई बी ई डी वाई कोई वर्ड नहीं है। बी आई डी वाई इज नॉट अ वर्ड। बी ओ डी वाई बॉडी, सो वी विल राइट हियर ओ, बी ओ डी वाई बॉडी। देन बी आर डी, नाउ लेट अस सी विच वोवल विल कम हियर। बी ए आर डी कोई वर्ड नहीं है। बी ई आर डी कोई वर्ड नहीं है। बी आई आर डी बर्ड, आई इज अ करेक्ट वोवल। यहाँ पे हमने क्या लिखा, बी आई आर डी बर्ड। बर्ड मीनिंग सबको मालूम है, बर्ड मीन्स बर्ड, तो चिड़िया होती है। देन सी आर डब्ल्यू, नाउ लेट अस सी विच वोवल विल कम इन हियर। सी आर ए डब्ल्यू नहीं होगा, सी आर ई डब्ल्यू नहीं होगा, ई भी हो सकता है। ओके, ठीक है, यू मे नॉट बी फेमिलियर विद दिस वर्ड सी आर ई डब्ल्यू। क्रू, क्रू मेंबर, जैसे कोई शिप है, ठीक है, तो शिप में जितने लोग शिप को ऑपरेट करते हैं, चलाते हैं, देखभाल करते हैं। एरोप्लेन है, एरोप्लेन में पायलट्स होते हैं, एयर होस्टेस होती हैं, ठीक है ना। पायलट्स पीपल हु फ्लाई द प्लेन, या पायलट्स जो पैसेंजर्स को सर्व करते हैं, जो पैसेंजर्स को लुक आफ्टर करते हैं, उनको कहते हैं। तो सारे ये लोग जो मिला करके, जैसे प्लेन के जितने पायलट्स हैं, एयर होस्टेस है, सबको मिला के कहते हैं क्रू। तो सी आर ई डब्ल्यू क्रू, दैट इज ऑल्सो अ करेक्ट वर्ड, ठीक है। बट सिंस यू आर नॉट वेरी फेमिलियर विद दिस वर्ड, वी विल सी अनदर वोवल। सी आर आई डब्ल्यू कोई वर्ड नहीं है, सी आर ओ डब्ल्यू क्रो, क्रो सबको मालूम है। एंड आई एम श्योर अगर आप ये वर्ड देखोगे यहाँ पे कौन सा वोवल बनना है, तो फर्स्ट वोवल विल बी ओ ओनली, विच विल कम टू योर माइंड। अगर आप ये देखोगे कि यहाँ पे हमें कौन सा वोवल भरना है, तो फर्स्ट वोवल ओ ही होगा जो आपके माइंड में आएगा, बिकॉज यू आर फेमिलियर विद दिस वर्ड क्रो। जैसे बर्ड, बॉडी, जिस वर्ड से आप फेमिलियर हो, वो उसमें वही वोवल सबसे पहले आपके माइंड में ओ ही आएगा, है ना, बिकॉज यू नो दिस वर्ड, आपको ये वर्ड मालूम है, क्रो कौवा। ओके, देन डी एस के, ये भी आई एम श्योर इस वर्ड से आप फेमिलियर होंगे। डेस्क, जिसमें कि हम आप क्लास में डेस्क पे अपनी नोटबुक रखते हो, बैग रखते हो, तो डी ए एस के नहीं हो सकता, डी ई एस के डेस्क। देन दीज टू आर वेरी वेरी फेमिलियर वर्ड्स, इसमें तो हमें आई डोंट थिंक देयर इज एनी नीड टू चेक कि कौन सा वोवल होगा। ये हमें देख करके वेरी इजीली वी कैन से दैट दीज वर्ड्स आर मदर एंड फादर। एम ओ टी एच ई आर, एफ ए टी एच ई आर, फादर। चिल्ड्रन वी हैव रिटन वर्ड्स बॉल, जंप, बेबी, सिटी, वेट, बॉडी, बर्ड, क्रो, डेस्क, मदर, फादर। ओके, नाउ यू मे बी फेमिलियर विद सम ऑफ द वर्ड्स एंड यू मे नॉट बी फेमिलियर विद सम ऑफ द वर्ड्स। कुछ वर्ड्स इसमें से आपको जरूर आते हैं, जैसे बॉडी है, बेबी है, जंप है, बॉल है, क्रो है, मदर, फादर, अधिकतर वर्ड्स से आप फेमिलियर होंगे। बट मे बी जैसे अगर मैंने यहाँ पे क्रो की जगह सी आर ई डब्ल्यू लिखा, क्रू, दिस मे बी अ न्यू वर्ड फॉर यू, ये हो सकता है आपके लिए एक नया वर्ड हो। तो क्या हुआ, आपको एक नया वर्ड मालूम पड़ा कि यस, क्रू एक वर्ड होता है एंड क्रू का मतलब ये होता है। सो यू केम अक्रॉस अ न्यू वर्ड, यू लर्न अ न्यू वर्ड। सो वर्ड बिल्डिंग का मतलब है टू इम्प्रूव योर वोकैबुलरी, टू इम्प्रूव नॉलेज ऑफ वर्ड्स, ठीक है। नाउ दिस एक्सरसाइज ऑल्सो यू हैव टू डू इन बुक ओनली, यहाँ पर बोर्ड पे मैं लिखूंगी तो दिखाई नहीं पड़ेगा, इसलिए मैं नहीं लिख रही हूं। कंप्लीट इन बुक, ठीक है, इफ आई राइट हियर सी ओ एम पी एल ई टी ई, कंप्लीट इन बुक, ये
एक्सरसाइज भी आपको बुक में ही कंप्लीट करना है, ठीक है, इसको भी बुक में ही करना है। ओके चिल्ड्रन, सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस एक्सरसाइज। सो आई स्टॉप हियर ओनली, दैट इज ऑल फॉर द डे। थैंक यू चिल्ड्रन।